हरि द्रवहु सुदशरथ हजिर बिहारी। लागहि कुमुख बचन शुभ कैसे, मगे गया गिद तीरथ जैसे। राम ही मातु बचन सब भाए, जिमि सुर शरीगत सलिल सुहाए। कई के मुख से ये शुभ वचन ऐसे लगते हैं जैसे मगध देश में गया आदि तीर्थ। श्री रामचंद्र जी को माता केकई के सब वचन ऐसे अच्छे लगे जैसे गंगा जी में जाकर अच्छे बुरे सभी प्रकार के जल शुभ हो जाते हैं। गई मूर्छा राम ही सुमरी नृपु, फिर करवट ली सचिव राम आगमन कही, बिने समय सम की। इतने में दशरथ जी की मूर्छा दूर हुई। उन्होंने राम राम कहकर करवट ली। तब मंत्री ने श्री रामचंद्र जी का आना कहकर समय अनुकूल विनती की। अब निपयक निराम पग उधारे, धरि धीरज तव नैन उधारे। सचिव समारी राव बैठारे, चरण परत नृप राम निहारे। लिए स्नेह बिकल उर लाई, गे मनि मनहु फनक फिर पाई। राम ही चितई रहे नर नाहु, चला बिलोचन बारी प्रवाहु। शोक विवश कछु कहे न पारा, हृदय लगावत बारही बारा। विधि मनावे राहु मन माही, जेहि रघुनाथ न कानन जाही। सुमरी महेश ही कहे निहोरी, बिनती सुनऊ सदा शिव मोरी। आशुतोष तुम अवडर दानी, आरति हरनु दीन जनुगानी। तुम्हें प्रेरक सबके हृदय, सोमति राम ही देव। बचनु मोर तज रही घर, पर हरि शील शनि। आप सबके हृदय में विद्यमान है। आप श्री रामचंद्र जी को ऐसी बुद्धि दीजिए जिससे वे मेरे वचन को त्याग कर तथा शील और स्नेह छोड़कर घर में ही रह जाए। अजस हो जग सुजसु न साओ, नरक परो बरु सुर परु जाओ। सब दुख दुषे सहा बहुत मोही, लोचन ओट राम जनि होही। अस मन गुण ही राहु नहीं बोला, ही पर पाते सरिस मनु डोला। रघुपति पितहि प्रेम बस जानी, पुनि कछु कहि मातु अनुमानी। देश काल अवसर अनुसारी, बोले वचन विनीत विचारी। ताते कहूँ कछु करऊँ ठिठाई, अनुचित क्षमऊ जानी लरिकाई। देश काल और अवसर के अनुकूल विचार कर ये विनीत वचन कहे, हे तात, मैं कुछ कहता हूँ यह मेरी ठिठाई है, इस अनुचित का मेरा बालपन समझकर क्षमा कीजिएगा। अति लघु बात लागे दुख पावा, काहू न मोहि कही प्रथम जनावा। देखी गुसाई पूछहु माता, सुनु प्रसंग भय शीतल गाता। इस तुच्छ बात के लिए आपने इतना दुख उठाया, मुझे किसी ने पहले ये बात क्यों नहीं बताई। आपको इस दशा को देखकर मैंने माता से पूछा, उनसे ही सारा प्रसंग सुनकर मेरे समस्त अंग शीतल हो गए। मंगल समय स्नेह बस, सोच परिहरियता। आय सुदेहि हर्षिये, कहीं पुलक प्रभुगात। हे पिताजी, इस समय स्नेहवश होकर सोच करना छोड़ दीजिए और हृदय में प्रसन्न होकर मुझे आज्ञा दीजिए। यह कहते हुए श्री रामचंद्र जी पुलकित हो गए। धन्य जन्म जगति तलताशु, पितहि प्रमोद चरत सुनि जासु। चारि पदारथ कर तलिता के, प्रिय पितु मातु प्राण समुझा के। फिर वे बोले, इस पृथ्वी पर उसका जन्म धन्य है जिसके चरित्र सुनकर पिता को आनंद हो, जिसे माता पिता प्राणों के समान प्रिय है। अर्थ धर्म काम मोक्ष चारों पदार्थ उसकी मुट्ठी में रहते हैं। आयशु पाली जन्म फल पाई, एहु बे गई होई रजाई। विदा मातु सब आवहु मांगी, चले हूँ बनहु बहुरी पग लागी। आपकी आज्ञा का पालन करके और जन्म का फल पाकर मैं शीघ्र ही लौटाऊंगा, अतः कृपया आज्ञा दें।
इसके बाद माता से विदा मांगकर तथा पुनः आपको प्रणाम करके वन को चला जाऊंगा। अस कही राम गवन तब कीना, भूप शोक वश तुर न दीना। नगर व्यापी गई बात सोते छे, छुवत चढ़ जनु शव तन बेचे। सुनी भय बिकल शकल नर नारी, बेली बिटप जिमि देखी दवारी। जो जह सुनई दुनई सिरु सोई, बड़ विषाद नहीं धीरज होई। मुख सुकाहि लोचन स्त्रवि, शोकुन हृदय समाई। मनहु करन रस कट कट उतरी अवधि बजाई। सबके मुख सूख रहे थे, आंखों से आंसू बह रहे थे, शोक हृदय में समाता नहीं था, मानो करुणा रस की सेना अवध में डंका बजाकर उतर आई हो। मिलही मांझ विधि बात बेगारी, जह तह देहि के कहियहि गारी। दी पाप नहीं बूझ का परे हो, छाई भवन पर पावक धरे हो। निज कर नैन काढ़ कैची दिखा, डारी सुधा विषु चाहत चीखा। कुटिल कठोर को बुद्धि अभागी, बही रघुवंश बेनु बन आगे। पालव बैठी पेड़ ही काटा, सुख महु शोक ठाटु धरि ठाठा। सदा रामु एहि प्राण समाना, कारण कवन कुटिल पन उठाना। सत्य कहि कवि नारी सवाओ, सब विधि अगौ अगाध दोराओ। नज प्रति बम्बु बरक गहि जाई, जानी न जाई नारी गतिवाई। कवि सत्य ही कहते हैं कि स्त्री का स्वभाव किसी प्रकार से पकड़ में आने योग्य अथाह और भेद भरा होता है। अपनी परछाई भले ही पकड़ में आ जाए, लेकिन स्त्रियों की गति समझ में नहीं आती। काहे न पावक जारी शक, काने समुद्र समाई। काने करे अबला प्रबले, के जग कालु न खाई। आग क्या नहीं जला सकती, समुद्र में क्या नहीं समा सकता, अबला कहाने वाली सबल स्त्री क्या नहीं कर सकती, तथा जगत में काल किसको नहीं खाता। का सुनाई विधि काय सुनावा, का दिखाई चे काहे दिखावा। एक कहीं बल भूप न कीना, बरु बेचारे नहीं कुमित ही दीना। विधाता ने क्या सुनाकर क्या सुना दिया और क्या दिखाकर अब क्या दिखाना चाहता है। कुछ लोग कहते हैं कि राजा ने अच्छा नहीं किया, दूध देके कई को बिना सोचे समझे ही वर दे दिया। जो हटि भयउ सकल दुख भाजनु, अबला विवश ज्ञान गुण गाजनु। एक धर्म परिमित पहचाने, नृपहि दोष नहीं देहि सियाने। सिबी दधीच हरिचंद कहानी, एक एक शन कहीं बखानी। एक भरत कर सम्मत कही, एक उदास भाई सुनि रही। ये सिबी दधीची और हरिश्चंद्र की कथा एक दूसरे से कह रहे थे। कोई उसमें भरत जी की सम्मति बताते थे तो कोई यह कर कुछ बोलते ही नहीं थे, उदास थे। कान मूंदी कर रद गही जीहा, एक कहीं यह बात अलीहा। सुकृत जाहि अस कहत तुम्हारे, राम भरत कहूँ प्राण प्यारे। कोई हाथों से कान मूंद कर और जीभ की दांतों तले दबाकर कहते थे कि यह बात झूठ है, ऐसा कहने से तुम्हारे पुण्य नष्ट हो जाएंगे। भरत जी कवि श्री रामचंद्र प्राणों के समान प्यारे हैं। चंदू चवे बरुअन लेखन, सुधा हो ये बिस्तूल। सपने कबू ने करही कछु, भरत राम प्रतिकूल। चंद्रमा भले ही शीतल किरणों के स्थान पर आग की चिंगारियां बरसाने लगे और भले ही अमृत विष के समान हो जाए, परंतु भरत जी स्वप्न में भी श्री रामचंद्र जी के विरुद्ध कभी नहीं करेंगे। एक विधात ही दूषण देहि, सुधा दिखाई देन विश्व जेहि। हर भरु नगर सोच सब काहू, दुष्दाहु उर मिटाऊ छाऊ। विप्र बधु कुल मान जठेरी, जे प्रिय परम के कई केरी। लगी देन शिक शील सराही, बचन बान शमिला गई ताही। भरत ने मोहे प्रिय राम समाना, सदा कहूँ यह सब जग जाना। करहु राम पर सहज शनेहु, के अपराध आज बनु देहु।
वे कह रही थी कि तुम तो सदा कहा करते थे कि श्री रामचंद्र जी पर तुम बहुत स्नेह करती हो, फिर आज किस अपराध से उन्हें वन भेज रही हो। कबहु न कियहु सब त्यारेशु, प्रीति प्रतीत जानु सब देशु। कौशल्या अब काहे बिगारा, तुम जेहि लागी वज्रपुर पारा। तुमने कभी सौतिया डाग नहीं किया, सारा देश तुम्हारे प्रेम और विश्वास को जानता है। अब कौशल्य ने तुम्हारा क्या बिगाड़ दिया, जिसके लिए तुमने सारे नगर पर वज्र गिरा दिया। सिय की पिय संग पर ही, लकुन की रही धाम। राजु की भुजब भरतपुर, नृप कीजिए बिनु राम। क्या सीता जी अपने श्री रामचंद्र जी का साथ छोड़ देंगी? क्या लक्ष्मण जी श्री रामचंद्र जी के बिना रह सकेंगे? क्या भरत जी श्री रामचंद्र जी के बिना अयोध्या का राज्य भोग सकेंगे? और क्या महाराज दशरथ श्री रामचंद्र जी के बिना जीवित रह सकेंगे? अस विचार और चाड़हु को, सो के कलंक कोटि जन हो। भरत ही अवश्य देहु जुबराजु, कानन का है राम कर काजू। अतः यह सोचकर क्रोध छोड़ दो, शोक और कलंक की कोठरी मत बनो। भरत को युवराज पद अवश्य दे दो, पर श्री रामचंद्र जी को वन में क्या काम है। नाहिन राम राज के भूखे, धर्म धुरुन रस रोके। गुरु ग्रह बसहु राम तज गेहु, नृपसन अस बरु दूषर लेहु। श्री रामचंद्र जी राज्य के भूखे नहीं हैं, वे धर्म की धूरी को धारण करने वाले हैं, उनमें विषयाश्री है ही नहीं। इसलिए तुम यह शंका न करो कि श्री राम वन न गए तो भरत जी के राज्य में विघ्न करेंगे। इतने पर भी मन न माने तो तुम राजा को से दूसरा वर ले लो कि श्री राम घर छोड़कर गुरु के घर रहे। जो नहीं लगई हो कहे हमारे, नहीं लागई कछु हाथ तुम्हारे। जो परिहास कीने कछु होई, तो कहीं प्रगट जना बहु सोई। राम सरिस सुत कानन जोगु, काय कहीं सुनी तुम कहूँ लोगु। उठाऊं बेगी सोई करऊं उपाई, जेहि विधि शोक कलंक न साई। राम जैसा पुत्र क्या वन के योग्य है, यह सुनकर लोग तुम्हें क्या कहेंगे। जल्दी उठो और वही उपाय करो जिससे यह शोक और कलंक का नाश हो। जिस प्रकार नगर भर का शोक और तुम्हारा कलंक मिटे, वही उपाय करके कुल की रक्षा करो। वन में जाते हुए श्री राम जी को हट करके लौटा लो, दूसरी कोई बात नहीं करो। तुलसीदास जी कहते हैं कि जैसे सूर्य के बिना दिन, प्राण के बिना शरीर और चंद्रमा के बिना रात शोभायमान होती जाती है, वैसे ही श्री रामचंद्र जी के बिना अयोध्या सूनी हो जाएगी। ये भामिनी, तू अपने मन में इस बात को विचार कर दे। शकिन सिखावन दीन सुनत, मधुर परिणाम हेत। तेहे कोचु कान कीने, कोटले प्रबोधि कुबेरी। इस प्रकार सखियों ने ऐसी सीख दी जो सुनने में मीठी और परिणाम में भी हितकर थी, पर कुटिल कुबड़ी की सिखाई पढ़ाई हुई केकई ने इस पर तनिक भी ध्यान नहीं दिया। उतरु ने देई दो सौर से रोके, मृगन चितव जनु भागिनी भोके। व्याधि अषाधि जाने तिन त्यागी, चली कहत मति मंद अवागी। राजु करत यह दे वियोगी, किन्हे सियस जस करई न कोई। एहि विधि बिल पई पुर नर नारी, देहि कुचालहि कोटिक गारी। जरहि विषम जर लेहि उसासा, कवनि राम बिनु जीवन आसा। विपुल वियोग प्रजा कुलानी, जनु जल चर गनत सुखत पानी। अति विषाद बस लोग लुगाई, गए मातु पही राम गोसाई। मुख प्रसन्न चित चोगुन चाऊ, मिटा सोच जाने राखे राऊ। नव गयंदु रघुवीर मनु, राजु अलान समान। छूट जानी बन गवन सुनी, और आनंद अधिकान। श्री रामचंद्र जी का मन नए पकड़े हुए हाथी के समान और राज तिलक हाथी के बांधने के कांटेदार लोहे की बेड़ी के समान हो गया। वन जाना है ऐसा सुनकर अपने को बंधन से छूटा जानकर उनके हृदय में आनंद बढ़ गया। रघुकुले तिलक जोरी दो हाथा, मुदित मातु पद नायउ माथा। दीन आशीष लाए और लीने, भूषण बसन निछावर कीने।
बारे बारे मुख चुंबती माता, नैन ने जल पुलकित गाता। गोद राखे पुनि हृदय लगाए, श्रवत प्रेम रस पैद सुहाए। प्रेम प्रमोद न कछु कही जाई, रंक दनद पदवी जनु पाई। सादर सुंदर बदनु न्यारी, बोली मधुर बचन महतारी। कहूँ तात जननी बलिहारी, कबहि लगन मुद मंगलहारी। सुख तसील सुख सीव सुहाई, जन्म लाभे कई अवधि अगाई। जेहि चाहत नर नारी सब, अति हरत ही भात। जिमि चातक चातक त्रसते, वृष्टि शरद ऋतु स्वात। जिस लगन की सभी स्त्री पुरुष इस प्रकार व्याकुल होकर प्रतीक्षा कर रहे हैं, मानो चातक और चात की शरद ऋतु के स्वाति नक्षत्र की वर्षा चाहते हूँ। तात जाऊं बलि बेगी नहाऊं, जो मन भाव मधुर कछि खाऊं। बीतु समीप तब जागे भैया, भई बड़ी बार जाई बलि मैया। हे तात, मैं बलैया लेती हूँ, तुम जल्दी से नहा लो, जो मन को भावे वह मिठाई खा लो। तब पिता के पास जाना, बहुत देर हो गई है, माता तुम्हारी बलिहारी जाती है। मातु बचन सुनियत अनुकूला, जनु स्नेह सुर तरु के फूला। शुक मकरंद भरे त्रियमूला, निरकिरा में मनु भवर न भूला। धर्म दुरी ने धर्म गति जानी, कहु मात शन अति मृदवानी। पिता दीन मोहि कानन राजू, जय सब भांति मोरे बड़ काजू। आयसु देहि मुदित मन माता, जेहि मुद मंगल कानन जाता। जनि स्नेह बस डरे पसि बोरे, आनंद अम्ब अनुग्रह तोरे। हे माता, तू प्रसन्न मन से मुझे आज्ञा दे, जिससे मेरी वन में यात्रा आनंद और मंगल हो। मेरे स्नेहवश भूल कर भी डरना नहीं। हे माता, तेरी कृपा से आनंद ही होगा। बरस 4-10 विपिन बसी, कर पितु बचन प्रणाम। आई पाए पुनि देख मनुजनि करे सिमलान। 14 वर्ष वन में रहकर मैं पिताजी के वचन को प्रमाणित कर फिर लौटकर तेरे चरणों का दर्शन करूंगा। तू मन को दुखी मत कर। वचन विनीत मदरु रघुवर के, सरसम लगे मातुर करके। सेमी सूखे सुनि शीतल वाणी, जिमी जोश परे पावश पानी। कहीं न जाए कछु हृदय बेसाधु, मनहु मृगी सुनि के हरिनादु। नैन सजल तन तर तर कापी, माँ जही खाए मीन जनु मापी। धर धीरज सुत बदन निहारी, गद गद बचन कहती मैं तारी। तात पितई तुम प्राण प्यारे, देखी मुदत नित चरत तुम्हारे। राजु देन कहूँ शुभ दिन साधा, कहु जान मन के अपराधा। तात सुना वहु मोह निदानु, को दिन कर कुल भयउ कृशानु। निरखी राम रुक सचिव सुत, कारण कहु बुझाई। सुनि प्रसंग रही मूक जीवी, दशा बरन नहीं जाई। तब श्री रामचंद्र जी का रूप देखकर मंत्री के पुत्र ने सब समाचार समझाकर कहा। पूरे प्रसंग को सुनकर कौशल्या जी गूंगी रह गई। उनकी दशा का वर्णन नहीं किया सकता। राखी न सकई न कहीं सक जाहूं, दू भांति उर दारुन दाहूं। लिखत सुधा करे गाल की राहूं, विधि गति बहम सदा शवे काहूं। धर्म स्नेह उभय मति गेरी, बई गति शाप चुचंदरी केरी। राखहूं सुतहि करऊं अनुरोधु, धर्म जाय अरु बंधु विरोधु। धर्म और स्नेह ने कौशल्या जी की बुद्धि को घेर लिया। उनकी दशा सांप सुचन के समान हो गई। वे सोचने लगी, यदि मैं अनुरोध करके पुत्र को रख लेती हूँ तो धर्म जाता है और भाइयों में विरोध होता है। कहूँ जान बन तो बड़ी हानि, संकट सोच विवश भई रानी। बहुरी समुझती है धर्म सयानी, राम भरत दो सूत समझानी। सरल स्वभाव राम में तारी,
बोली वचन धीर धरी भारी, तात जाऊं बलि की नेनी का, पित आयुष सब धर्म कटीका। राजु देन कही देन बनू, मोहिन सोद कुलेश, तुम बिनु भरतई भूपति प्रजहि प्रचंड कलेश। राज्य को देने को कहकर वन दे दिया, इसका मुझे तनिक भी दुख नहीं है। दुख तो इस बात का है कि तुम्हारे बिना भरत को, महाराज को और प्रजा को अत्यंत क्लेश होगा। जो केवल पितु आय सुताता, तो जन जाहु जानी बड़ी माता। जो पितु माते कहूँ बजनाना, तो कानन सत अवध समाना। पितु बन देवी मातु बन देवी, खग मृग चरण सरोरोह सेवी। अंतहु उचित नृपहि वनवासु, व्यय बिलोक ही होई हराशु। बड़ भागी बनु अवध अवागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो सुत कहो संग मोहि लेहु, तुमरे हृदय हो ही संदेहु। भूत परम प्रिय तुम सब ही के, प्राण प्राण के जीवन जी के। ते तुम कहूँ माते बन जाऊं, मैं सुनि बचन बैठ पछताऊं। यह बेचारी नहीं करऊं हट, झूठ सनेहु बड़ाई। मानी मात कर नात बलि, सूरत बिसरी जन जाय। यह सोचकर और झूठा स्नेह बढ़ाकर मैं हट नहीं करती बेटा, मैं तुम्हारी भलाई लेते हूँ। माता का नाता समझकर मेरी सुध ने भूल जाना। देव पितर सब तुम ही गोसाई, राखहूं पलक नैन की नाई। अवधि अम्बु प्रिय परिजन मीना, तुम करुणा कर धर्म धुरीना। अस विचार सोई करऊं पाई, सब ही जियत जही भेटहूं आई। जाऊ सुकेन बनहि बल जाऊं, करियनाथ जन परिजन गाऊं। ऐसा विचार कर वही उपाय करो जिसमें सबके जीते जी तुम आ मिलो। मैं तुम्हारी बलिहारी जाती हूँ, तुम सेव को, परिवार वालों और नगर भर को अनाथ करके भी सुखपूर्वक वन को जाओ। सब कर आज सुकृत फल बीता, भयं कराले काल विपरीता। बहुविधि बिलपि चरण लपटानी, परम अभागिनी आप ही जानी। दारुण दुसे दाहु उर व्यापा, बरनिन जाहि बिलाप कलापा। राम उठाई मातोर लाई, कही मृदु बचन बहुरी समुझाई। समाचार तई समय सुनी, सिय उठिए कुलाय। जाई सास पद कमल जुग, बंदी भेट शिरुनाय। उसी समय यह समाचार सुनकर सीता जी व्याकुल हो गई और सास के पास जाकर उनके चरण कमलों की वंदना करके सिर नीचा करके बैठ गई। दीन आशीष सास मृदुवानी, अति सुकुमार देख अकुलानी। बैठी नमित मुख सोचती सीता, रूप राशि पति प्रेम पुनीता। चलन चैत्य बन जीवन नाथु, कही सुकृति सन हो यही साथु। की तनु प्राण के केवल प्राणा, विधि कर्तव्य कुछ जाऊं न जाना। चारु चरण नकले कति धरनी, नुपुर मुकुर मधुर कवि बरनी। मनहु प्रेम वश बिनती करही, हम ही सिय पद जनि परिहरही। मनु बिलोचन मोचत बारी, बोली देखी राम हित महतारी। तात सुनौ सिय अति सुकुमारी, सास ससुर परिजन प्यारी। पिता जनक भूपाल मणि, ससुर भानुकुल भान। पति रवि कुल के रवि विपिन, विदु गुण रूप निधान। इनके पिता जनक जी राजाओं के शिरोमणि हैं, ससुर सूर्य कुल के सूर्य हैं और पति सूर्य कुल रूपी कुमुदवन को खिलाने वाले चंद्रमा तथा गुण और रूप के भंडार हैं। मैं पुनि पुत्र वधु प्रिय पाई, रूप राशि गुणशील सुहाई। नैन पुतरी करे प्रीति बढ़ाई, राखहूं प्राण जान की लाई। कल्प भेल जिम बहुविधि लाली, सींची स्नेह सलिल प्रतिपाली। फूलत फलत भयउ विधि वामा, जानिन जाय काहे परिणामा। पलंग पीठ तज गोद हिंगोरा, सिय नदीन पगु अवनि कटोरा।
जियन मुरि जीवत जोगवत रहूं, दीप बात नहीं टारन कहूं। सीता ने पलंग के ऊपर गोद और हिडोले को छोड़कर कठोर पृथ्वी पर कभी पैर नहीं रखा। मैं सदा संजीवनी जड़ी के समान इनकी रखवाली करती रही, कभी दीपक की बत्ती हटाने को भी नहीं कहती। सोई सी है चलन चहती बन साता, आयसु काहे होई रघुनाथा। चंद किरण रस रस के चकोरी, रवि रुकने न सकई किम जोरी। करी के हिरी निस चरे चरही दोष्ट जंतु बन भूर। बिस बाटिका की सोहे सुत सुभग सजीवनी मूर। वन में हाथी सिंह राक्षस आदि अनेक दुष्ट जीव जंतु विचरते रहते हैं। हे पुत्र, क्या विष वाटिका में सुंदर संजीवनी बूटी शोभा पा सकती है? बन हित कोल की रात किशोरी, रचे बिरंच विषय सुख बोरी। पाहन कृम जिमि कटन सुवाओ, तिनहि कलेश ने कानन काओ। के तापस तिय कानन जोगो, जिन तप हेतु राज सब भोगो। सिय वन बसई तात कहीं भाते, चित्र लिखित कपि देखि डराते। सुरसर सुभग बनज बनचारी, डाबर जोग की हंस कुमारी। अस विचार जस आयस होई, मैं सिख देऊं जाने की सोई। जो सिय भवन रहे कहे अम्बा, मोहि कहे होई बहुत अविलंबा। सुनि रघुवीर मात प्रिय वाणी, शील स्नेह सुधा जनुषानी। कई प्रिय वचन विवेक में कीन मातु परितोष। लगे प्रबोधन जान की प्रगट विपिन गुण दोष। और विवेक प्रद प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर जानकी जी को वन के गुण दोष समझाने लगे। मातु समीप कहते सकुचाई, बोले समझ समझ मन माही। राजकुमारी से कावन सुनहु, आन बात जिय जनि गुण गनहु। आप पर मोर नीक जो चहूं, बचनु हमारी मान ग्रह रहूं। आयसु मोर सासु सेविकाई, सब विधि भामिनी भवन भलाई। एते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सासु ससुर पद पूजा। जब जब मातु करई सुध मोरी, हो यही प्रेम बिकल मति भोरी। तब तब तुम कहीं कथा पुरानी, सुंदरी समझाए मृदवानी। कहूँ सुभाय सपत सत मोही, सुमुखी मात ही राखहूँ तोही। गुरु श्रुति सम्मत धर्म फलु, पायई बिनहि कलेश। हट बस सब संकट सहे, गाल बिनहुस नरेश। घर पर रहने से गुरु और वेद के द्वारा धर्म सम्मत आचरण का फल तुम्हें बिना क्लेश के ही मिल जाता है, किंतु हटके बस होकर गाला मुनि और राजा नहुस आदि सबने संकट ही सहे। मैं पुण्य करी प्रवान पितुवानी, बेगी फिर सुनु सुमुख शयानी। दिवस जात नहीं लागही बारा, सुंदरी शिकवन सुनो हमारा। जो हट करूं प्रेम बश बामा, तो तुम दुख पाओ परिणामा। काननु कठिन भयंकर भारी, घोर गाम हिम भारी प्यारी। कुश कंटक मग कांकर नाना, चलब पयो दही बिनु प्रत नाना। चरण कमल मुद मंज तुम्हारे, मारग अगम भूमि धर भारे। कंदर खोय नदी नद नारे, अगम अगाध न जाहि निहारे। भालू बाग ब्रक केहरी नागा, करहि नाद सुनि धीरज भागा। भूमि शयन बल कल बसन, अश्नु कंद फल मूल। के की सदा सब दीन मिलई, सबहु समय अनुकूल। धरती पर सोना, पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंदमूल फल का भोजन करना होगा। और वे भी क्या प्रतिदिन मिलेंगे? सब कुछ अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। नर आहार रजनी चर चरही, कपट बेस विधि कोटिक करही। लागई अति पहाड़ कर पानी, विपिन विपत्ति नहीं जाई बकानी। व्याल कराल बिहगे बन घोरा, निश्चर निकर नारी नर चोरा। डर पही धीर गहन सुधि आए, मृगलोचन तुम वीर सुवाए। हंस गवनि तुम नहीं बग जोनु, सुनि अपजस मोहि दे यही लोहु।
मानस सलिल सुधा प्रतिपाली, जियई की लवन पयोधि मराली। हे हंस गामिनी, तुम वन के योग्य नहीं हो। तुम्हारे वन जाने की बात सुनकर लोग मुझे बुरा कहेंगे। मानसरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसी भी कभी खारे समुद्र में जी सकती है। नवरसाल बन बिरहन सीला, सोहे को किल बिपिन करीला। रहूं भवन अस हृदय बेचारी, चंद बदन दुख कान निवारी। सहज सुहद गुर स्वामी शिक, जो न करही श्रीमान। सो पछताई अगाई उरे अवश्य होई हितिहान। हित चाहने वाले गुरु और स्वामी किसी जो कोई नहीं मानता, वह बहुत पछताता है और उसका अहित अवश्य होता है। सुनी मृदु बचन मनोहर पिय के, लोचन ललित भरे जिल सिय के। शीतल सीख दाहक भई कैसे, चकही शरद चंद निशि जैसे। पुत्र ने आव बिकल वैदे, तजन चहत सुचि स्वामी शनेहि। बरवश रोक बिलोचन बारे, धरि धीरज और अविन कुमारी। लगी सासु पग कह कर जोरी, क्षमी देवी बड़ी अभिनय मोरी। दीन प्राण पति मोहिष के सोई, जहि विधि मोर परम हित होई। मैं पुनि समुझ देख मनि माही, प्रिय वियोग शम दुख जग नाही। परंतु मैंने मन में समझ लिया है कि पति वियोग के समान संसार में दूसरा कोई दुख नहीं है। प्राण नाथ करुणा तयन, सुंदर सुखद सुजान। तुम बिनु रघुमल कुमद विदु, सुरपुर नरक समान। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुखों को देने वाले सुजान, हे रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना मेरे लिए स्वर्ग भी नरक के समान है। मातु पिता भगनी प्रिय भाई, प्रिय परिवार सुहृद समुदायी। सासु ससुर गुरु सजन सहाई, शुद्ध सुंदर सुशील सुखदाई। जह लगी नाथ ने अरु ताते, प्रिय बिनते नर निते ताते। तनु धनु धानु धरनि पुर राजू, पति बीन सब शोक समाजू। भोग रोष सम भूषण बारो, जम जात ना सरिस संसारू। प्राणनाथ तुम बिन जग माही, मोकौ सुखद कतहु कछु नाही। जिय बिनु देह न दे बिनु बारी, ते सई नाथ पुरुष बिनु नारी। नाथ सकल सुख साध तुम्हारे, शरद विमल विदु बदन निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना जल के नदी होती है, वैसे ही बिना पुरुष के स्त्री होती है। हे नाथ, आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त हो जाएंगे। खग मग परिजन नगर बनु, बल कल विमल दुकूल। नाथ साथ सुर सदन शमे, परमशाल सुखमूल। हे नाथ, आपके साथ पक्षी और पशु भी मेरे कुटुंबी होंगे। वन ही नगर और वृक्षों की छाल ही वस्त्र होंगे, और पत्तों से बनी झोंपड़ी स्वर्ग के समान सुखदायी होंगी। बन देवी बन देव उदारा, करिहि सासु ससुर शमशारा। कुश कुशले सातरी सुहाई, प्रभु संग मंजु मनोज तुराई। कंद मूल फल अमय आहारो, अवध शोध सत शरस पहारो। छिन छुन प्रभु पद कमल बेलो की, रही है मुदत दिवस जिमि को की। बन दुख नाथ कहे बहु तेरे, भय विषाद परिताप घनेरे। प्रभु वियोग लवलेश समाना, सब मिली हो ही न कृपा निदाना। अस जिय जानि सुजानि शिरोमणि, ले संग मोहि छाड़ई जनी। विनती बहु करो का स्वामी, करुणा में और अंतर जामी। राखई अवध जो अवधि लगी, रहत न जनहि प्राण। दीन बंधु सुंदर सुखद शील स्नेह निदान। हे दीन बंधु, हे शील और प्रेम के भंडार, यदि 14 वर्ष तक अयोध्या में रहूंगी तो जीवित नहीं बचूंगी। मोहि मग चलत न हो हारी, छिन छिन चरण सरोज निहारी। सबहि भांति पिय सेवा करिहो, मार्ग जनत सकल सिम हरिहो। पाए पकारी बैठे तरु छाए, करिहु बाहु मुदित मन माही। श्रम कन सहित श्याम तनु देखे, कह दुख समु प्राण पति पेके।
सम्मई तनु पर तरु पल्लव डासी, पाय पलोटई सब निसिदासी। बार बार मृदु मूरत जोही, लागही तात ब्यारी ने मोही। समतल भूमि पर घास और पेड़ों के पत्ते बिछाकर यह दासी रात भर आपके चरण दबाएगी। बार बार आपकी कोमल मूर्ति को देखकर मुझे गर्म हवा भी नहीं लगेगी। को प्रभु संग मोहि चितवे निहारा, सिंह विधुई जी मैं विक ससक सियारा। मैं सुकुमारी नाते बन जोगो, तुम है ही उचित तप मोह कहूँ भोगो। ऐसे वचन कठोर सुनी, जो न हृदय बिलगान। तो प्रभु विषम वियोग दुख ऐसे ही पावर प्राण। ऐसे कठोर वचन सुनकर भी मेरा हृदय न फटा, तो हे प्रभु मेरे नीच प्राण आपके वियोग का भीषण दुख सहेंगे। अश कहीं सिय बेकल भई भारी, बचन वियोग न सकी संवारी। देखी दशा रघुपति जिय जाना, हटी राख नहीं रा कहीं प्राणा। कहु कृपाल भानु कुल नाथा, परिहरि सोच चलहु बन साथा। नहीं विषाद करे अवसर आजू, बेग करऊं बन गवन समाजू। कई प्रिय बचन प्रिया समुझाए, लगे मातु पद हास से पाई। बेग प्रजा दुख मेटव आए, जननी ठुर बेशरि जनिताई। फिर ही दशा विधि बहुर की मोरी, देखिए नैन मनोहर जोरी। सुदिन सुघरी ताते कवि हो है, जननी जियत बदन विधि जो है। हे विधाता, क्या मेरी दशा भी फिर उल्टे पलटेगी? क्या मैं अपने नेत्रों से इस मनोहर जोड़ी को फिर देख सकूंगी? हे पुत्र, वह सुंदर दिन और शुभ घड़ी कब होगी जब तुम्हारी माँ जीते जी तुम्हारा चांद सा मुखड़ा पुनः देखेगी। बहुरी बक्ष कही लालू कही, रघुपति रघुवर तात। कभी बुलाए लगाई है हर सिन रघिंगा। हे तात वत्स लाल रघुपति रघुवीर, आओ मैं कहीं तुम्हें बुलाकर अपने हृदय से लगाऊंगी और प्रसन्न होकर तुम्हें देख सकूंगी। लकी स्नेह कातरी में तारी, बच्चन ने आव बिकल भई भारी। राम प्रबोध कीन विधि नाना, समय स्नेह न जाई बकाना। तब जान की सासु पग लागी, सुनई माय में परम अभागी। सेवा समय देव बन दीना, मोर मनोरथ सफल न कीना। तजब छोमु जन चाड़ छोहु, कर्म कठिन कछु दोष न मोहु। सुनसिय बचन सासु अकुलानी, दशा कवि विधि कहो बकानी। बारही बार लाए और लीनी, धीर धीरज सिख आशीष दीनी। अचल हो अहिवात तुम्हारा, जब लगी गंग जमुन जलधारा। सीतई सासु असीस सिख दीन अनेक प्रियार, चली नाय पद पदुम सिर अति हित बारही बार। सीता जी को उन्होंने अनेक प्रकार से आशीर्वाद और शिक्षाएं दी। तब सीता जी बड़े ही प्रेम से बार बार उनके चरण कमलों में सिर झुकाकर चली। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रव्य सुदशरथ अजर बिहारी। मंगल भवनीय मंगल हारी, द्रव्य सुदशरथ अजर बिहारी।